हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफ़ाई करने के लिए, उसमें सक्सेस अचीव करने के लिए हमें सबसे पहले उसके सिलेबस से गुज़रना होता है। उसका सिलेबस ही वो चीज़ होती है जिसको हम मास्टर करके सक्सेस की सीढ़ी पे चढ़ सकते हैं। तो अगर हम बैंकिंग एग्ज़ाम्स की बात करें, तो बैंकिंग एग्ज़ाम्स के 2 पैटर्न होते हैं, एक प्रीलिम्स एग्ज़ाम्स होता है, दूसरा मेंस एग्ज़ाम होता है और अगर पीओ का है तो तीसरा इंटरव्यू राउंड भी होता है। तो अगर हम जो एग्ज़ाम्स की बात कर रहे हैं, अगर हम इंटरव्यू को हटा दें, तो प्री में 3 सब्जेक्ट होते हैं। पहला होता है इंग्लिश, दूसरा होता है क्वांट और तीसरा होता है रीजनिंग क्वांट मतलब मैथमेटिक्स। अगर हम मेंस की बात करें तो इंग्लिश, क्वांट, रीजनिंग और करंट अफेयर्स लास्ट 6 टू 8 मंथ का। तो सबसे पहले आप इनके सिलेबस को पढ़िए, समझिए, उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करिए। हर सिलेबस में 2 प्रकार के पार्ट्स होते हैं, एक होता है स्कोरिंग पार्ट, एक होता है डिफ़िकल्ट पार्ट। तो हमेशा स्कोरिंग पार्ट को पहले प्रिपेयर करिए। और दूसरी चीज़ होती है कि एक ऐसा पोर्शन होता है जहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जहाँ सबसे ज़्यादा जिस एरिया सबसे ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसको पहले टैकल करिए, फिर बाद में जहाँ से कम क्वेश्चंस आने की संभावना है, उस पर पहुँचिए। तो ये एक मंत्र होता है किसी भी एग्ज़ाम को क्वालीफ़ाई करने का। और याद रखिए, आपको टॉप नहीं करना है, आपको सिर्फ़ कट ऑफ से मार्क्स ज़्यादा लाने हैं, तो आप उसकी ट्राई करिए, आपको टॉपर नहीं बनना है, इसलिए रिलैक्स होकर प्रिपरेशन करिए। थैंक यू।